कभी सोचा है कि जू में हर कोई मोर को देखने के लिए क्यों भागता है? क्या वो उनके शानदार पंखों की वजह से है या उनकी शाही चाल की वजह से? चलो पता करते हैं। मोर सिर्फ सुंदर नहीं होते, वो अल्टीमेट अटेंशन सीकर होते हैं। जब एक मोर अपने पंख फैलाता है तो वो सिर्फ दिखाने के लिए नहीं होता, वो असल में मोरनियों को इंप्रेस करने की कोशिश कर रहा होता है। वो विशाल रंगीन पूंछ, उसमें 200 से ज्यादा पंख हो सकते हैं। कई कल्चर्स में मोर लक, ब्यूटी और यहां तक कि रॉयल्टी का प्रतीक होते हैं। और फन फैक्ट, सिर्फ मेल्स के पास वो फैंसी पूंछें होती हैं। सॉरी लेडीज, अगली बार जब आप जू जाइए तो मोर को एक छोटी सी वेव देना ना भूलें। कौन जानता है, हो सकता है आपको उसका अगला बड़ा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाए।